इनके जो गियर है तकरीबन एक जैसे हैं, एक जैसे, पर फर्क होता है छोटे बड़े गरारियों का। तो ये इसमें वो डिफेक्ट है। क्या डिफेक्ट आ रहा है इसमें, दिखाइए जरा एक बार। डिफेक्ट इसमें ये आ रहा है, ये गरारी, ये चाल है गरारी में। ये चाल है, इसमें भी ये चाल है। अच्छा, इस वाली में भी है, ये इसमें ज़्यादा है। हाँ यही इसमें आवाज़ कर रहा है, क्लच छोड़ते हुए जो ये साउंड आ रहा है इसमें। ये तो नई गाड़ी है ना, 28,000 चली इन भाई जी की गाड़ी है। ये काफ़ी परेशान थे इस आवाज़ से। अब गियर बॉक्स खोला तो इसमें कुछ निकला ही नहीं है, मैन्युफैक्चर डिफेक्ट है इसमें गरारियों का। तो हुंडई वाले ज़रा इस बात पे ध्यान दे और अपनी गाड़ियों को बेहतर बनाने की कोशिश करें।